गंदा है। ये वॉशिंग मशीन को खुला है तो इतना गंदा हो गया देखो। हम भी देखा है फेसबुक में कोई कोई लोग पूरा खुल के ये करते हैं ना, तो हम भी आज इसे खुलने दिए हैं। तो देखिए असली का बहुत गंदा है। मेरा ये तो बहुत साल हो गया, कभी हम लोग खुलता है बोल के मालूम भी नहीं था। तो आज खुला है तो असली का बहुत गंदा है।